हेलो एवरीवन, हेलो, हाय, गुड मॉर्निंग, हाउ आर यू किड्स, हाउ आर यू? हेलो मैम, हेलो बेटा, ओके, वेरी गुड एवरीवन, वेरी गुड मैम. आप कौन से क्लास टीचर हैं मैम? आप कौन से क्लास टीचर हैं? सेकंड बी. आर्मी बेटा, दिस इज क्लास ऑफ सेकंड, नॉट थर्ड. ओके आर्मी, ओके एवरीवन. सो ओके, सो किड्स, लेट्स स्टार्ट अवर टुडेज क्लास. सो क्या, so kids, yesterday we completed our practicing grammar exercise, then we also did writing portion, then speaking activity, right? Today we will do poem 3, that is animals. Today we are going to complete our poetry portion, that is animals. We will read this poem, then we will do poem appreciation, enrichment, and I can read portion. So this is what we are going to do today. So kids, for reading of the poem, I will ask you to read. That is, I will one by one ask you to unmute yourself, and then you will read. Okay. So everyone, please be ready and open page number 42. Page number 42 in your textbook. Then write CW and today's day. Please keep your mic off. Okay, so Hiyasha, keep your mic off. Hiyasha and Manas. Kashi, keep your mic off, beta. Okay. So everyone open page number 42 in your textbook. Then write CW and today's day. Here you have to write CW and today's day. See, today's day is 22/06/21. Okay, so this is today's day. So here, write CW and today's day. Okay, so let's start. Okay, so Manas, let us start reading the poem and stop when I say stop. So let's start. So this poem is about animals. Wait a minute. Beta, keep your mic off for 1 minute. I'm sorry, but keep it for 1 minute. Okay. So this poem is about animals. So in this poem, we will see different types of animals. The sound of animals and types of animals. That kin tarike ke wo hote hain. Okay. So this is what we will see in this poem. Yes, Manas. Now you start reading. Aapki awaaz bahut achhi aur voice is very slow, beta. Kyunki aapki awaaz zyada aa rahi hai. Animals, furry, kills that are furry. Yes, that are furry. These are
that are buzzing. Okay. Kalima, okay, Manas. Okay, beta, stop. Okay. Very good, Manas. Yes. So, animals, furry. Everyone, please underline the word. Animals, furry. Animals, fuzzy. Also underline the word fuzzy. Furry and fuzzy, kids, are almost same word. That means hairy. Okay. Animals that have hair, hairs, या तो फिर उनके ऊपर जैसे कि for example sheep, then या उनके ऊपर जैसे उनके furs होते हैं, ठीक है furs, so that is furry. So some animals are furry, some animals are fuzzy. कुछ animals furry होते हैं, तो कुछ animals fuzzy होते हैं. Everyone underline furry and fuzzy. Now cats that are furry, or the sound that is. Darshit, please keep your mic off. Darshit, keep your mic off. So animals that are furry, cats जो किसी ने कुछ कहा अभी cats that are furry, that is the sound Hello, of cat is fur. Yes. Hello ma'am. जी मैं सुन रही हूँ बोलिए. मैम टाइम टेबल है ना इसमें और आर्ट ड्राइंग और मैथ वो इंग्लिश में लास्ट में लेते हैं ना और बीच में ले लो ना कि नहीं होगा मैम कभी बीच में होता है मैम कभी कभी लास्ट में आता है तो उसी तरीके से होगा मैम कोई ना कोई क्लास तो लास्ट में आएगा ही ये सही है ड्राइंग है तो उसमें हमको बैठना नहीं पड़ेगा ये वाला इंग्लिश तो मैम जी मैम मैं समझती हूँ मैम अभी मेरा क्लास चल रहा है ठीक है तो इन लोगों को एक्सप्लेन करना है आप मुझे 5 to 7 के बीच में कॉल कीजिए ओके मैम ओके कोई बात नहीं रखती हूँ ओके जी मैम ओके सो कैट दैट आर फरी सो द साउंड दैट कैट गिव इज पर ओके सो ऐसी कैट की जो पर साउंड निकालती है देन बीज दैट आर बज ऐसा साउंड निकालती है ना बीज तो ऐसी बीज की जो बस साउंड निकालती है तो सम कैट क्या करती है दे आर परी मतलब पर साउंड निकालती है ओके एंड सम बीज आर बजी कि वो बस साउंड निकालती है ओके नाउ नेक्स्ट ओके सो नाउ नेक्स्ट आई वांट निकुंज शर्मा टू रीड निकुंज निकुंज हियाशा व्हाट आर यू राइटिंग बेटा यस निकुंज रीड यस मैम Yes, ma'am. Read, Nikunj. I am waiting, beta. Read. Animals, ma'am. Animals, please. Little P-E-R-Y, sleepy. Slippery. Birds that are T-R-I-M, trim, F-I-M, fish that are F-L-I-T-E-R, fly. Slippery, beta, slippery. Okay, very good, Nikunj. Okay, yes, beta, very good, Nikunj. Ma'am? Yeah, I have to ask you, क्या
अच्छा व्हाट आर यू राइटिंग, मैंने दूसरी बार पूछा है आपसे व्हाट आर यू राइटिंग एंड नॉट टेंशन व्हाइल आई एक्सप्लेन. यस सॉरी गिव मी आंसर. यस याचा मैं यहाँ पे एक्सप्लेनेशन हम रीडिंग एंड एक्सप्लेनेशन कर रहे हैं. व्हाट आर यू राइटिंग. मैं कुछ नहीं लिख रही. आपके हाथ में पेंसिल है ये आशा, मैं देख रही हूँ. यू आर राइटिंग समथिंग एंड यू आर सेइंग कि मैं कुछ नहीं लिख रही. ओके नाउ एनिमल स्लिम, एनिमल स्लिम, स्लिम दैट इज थिन. ओके सो सम एनिमल्स आर स्लिम. दैट्स इट ऑफ दर्शित, यू विल हैव टू पे अटेंशन. मुझे पता है बीच बीच में माइक ऑन करते हो जब भी तभी रो रहा है. क्यों उसको अच्छा ही नहीं लगता. लास्ट में आपका इंग्लिश का पीरियड होता नहीं, इसलिए जो आप बैठा है देखो. लास्ट में ऐसा ही करता है क्लास में. आपको अटेंड तो करना ही है बल्कि दो नोटिस बेटा दो. ओके नाउ जस्ट स्टॉप क्राइम. चलो इसके बाद आपको रीड करना है ठीक है. चलो ध्यान दो अभी मैं रीड कर रही हूँ वहाँ पर. उसके बाद वाली लाइन्स आपको रीड करनी है. चलो ओके सो बर्ड एनिमल स्लिम, एनिमल जैसे थीन होते हैं पतले होते हैं एंड एनिमल स्लिपरी. एवरीवन प्लीज अंडरलाइन स्लिपरी. स्लिपरी मीन जो स्लिप हो जाते हो, फिसलन वाले हो, फिसल जाए वैसे. तो सम एनिमल्स जैसे होते हैं थीन होते हैं पतले होते हैं एंड सम एनिमल्स आर स्लिपरी, जो स्लिपरी होते हैं फिसलन वाले होते हैं फिसल जाते हैं. Now birds that are slim, fish that are slippery. Now see birds that fly high in the sky. So कुछ birds ऐसे होते हैं. Yes, we. But this is not third standard. Okay. And fish that are slippery. And please everyone underline slippery. The word slippery. स्लिपरी मीन्स ऐसी फिश जो फ्लिप करती है ठीक है. स्लिपरी प्लीज अंडरलाइन दिस वर्ड स्लिपरी. स्लिप लगाना यानी कि वी कैन सी दैट सम फिश क्या करती है, वॉटर में से निकलती है फिर वापस वॉटर में से चली जाती है. ऐसे डुबकियां लगाती है ना, दैट इज दे फ्लिप. सो फिश दैट आर स्लिपरी. ओके यस दर्शित नाउ रीड. दर्शित बर्ड बर्ड नो बेटा दिस एनिमल्स हम्पी ये रीड करना है. एनिमल्स हम्पी एनिमल हम्पी एनिमल सी यू क्लाइबिंग क्लेब कडली सी यू डी कडली कडली केल्ड शू सो कैमल सो कैमल सो बिन बम्पी बम्पी डॉक्स दैट आर पिंको पीहो डक दैट आर पडली पैट्स पैट्स बेटा सम आर द पैट टू
टू कम बेटा सी ओ एम ई इज कम इवन क्या है व्हेन आई कॉल बेटा व्हेन आई कॉल व्हेन आई कॉल कॉल अदर ओ टी अदर आर टी आर चर चर्च टू लव एंड दैट दैट ऑल दैट ऑल वेरी गुड दर्शित यस बेटा वेरी गुड सो नाउ एनिमल हम्पी प्लीज अंडरलाइन द वर्ड हम्पी हम्पी यानी कि ऐसे हम्प वाले किसके ऊपर ऐसा हो किसके ऊपर ऐसा होता है यस विच एनिमल इज हम्पी कैमल कैमल यस कैमल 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 यस कैमल इज ऑल आर हम्पी यस बफेलो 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 ओके ओके सो दिस इज हम्प ओके सो सम एनिमल्स आर हम्पी दैट मीन्स दे हैव हम्प ऑन देयर बैक सो हम्पी प्लीज अंडरलाइन दिस वर्ड नाउ एनिमल कडली प्लीज अंडरलाइन द वर्ड कडली मानस प्लीज कीप योर माइक ऑफ बेटा माइक ऑफ निशी यू ऑल्सो कीप योर माइक ऑफ मेरा माइक ऑफ मैं कर रही हूँ वेट कडली प्लीज अंडरलाइन दिस वर्ड कडली कडली मीन्स एनिमल दैट कडल विथ अस यानी हमें हग करते हैं लाइक इफ यू हैव पेट डॉग पेट कैट क्या करेंगे वो हमारे पास आते हैं ना हमें हग करने के लिए पेट कैट पेट डॉग सो दैट इज कडली सो सम एनिमल्स कडल विथ अस सो सम एनिमल्स आर कडली मानस डू यू वॉन्ट टू से समथिंग बेटा आपको कुछ कहना है यस मानस बार बार क्यों माइक ऑन कर रहे हो बेटा कैनिमल नाउ कैमल सो बम्पी बम्पी यानी कि बम्प वाले ठीक है हम्पी एंड बम्पी दे आर सेम बम्प मतलब कि कैसे हम रोड पे जाते हैं तो रास्ता थोड़ा सा ऐसा होता है ठीक है दिस इज दिस ओनली दैट इज बम्प कुछ ऐसे ग्रो हुआ हुआ ठीक है जैसे ऐसे ग्रो होता है सो दैट इज बम्पी सो कैमल सो बम्पी डक दैट आर कडली एवरीवन प्लीज अंडरलाइन द वर्ड कडली प्लीज अंडरलाइन द वर्ड कडली कडली मीन्स एनिमल्स दैट लिव इन पडल्स लाइक डक डक कहाँ पर रहते हैं पडल्स में पडल्स मतलब कि क्या जब अभी बारिश आएगी छोटे से छोटे छोटे से पॉन्ड भी नहीं कह सकते उसे भी छोटे अगर बारिश आती है तो क्या होता है रास्ते पे पानी भर जाता है ना सो दे आर पडल सो डक दैट आर पडली सो डक दैट लिव इन पडल सम आर द पेट एंड फ्रॉम एंड फ्रॉम द एनिमल सम आर अवर पेट कुछ हमारे साथ एज अ पेट रहते हैं टू कम व्हेन आई कॉल सो व्हेनेवर द पोएट इज सेइंग दैट व्हेनेवर आई कॉल माय पेट इट कम्स टू मी पोएट मींस द वन हु राइट्स द पोएम ओके अदर्स आर जस्ट टू लव एंड दैट्स ऑल एंड दूसरे जो एनिमल्स होते हैं दे आर जस्ट फॉर गिविंग लव कि जिसे हम अपना लव दे सकते हैं दैट्स ऑल ओके
मतलब लव दैट फ्रॉम दिस पोयम एंड फ्रॉम लास्ट टू लाइंस वी लर्न शुड बी काइंड वी शुड गिव लव टू एनिमल्स उन्हें मारना नहीं है मारना नहीं चाहिए वी शुड नॉट बी क्रूअल टूवर्ड्स एनिमल ओके वी शुड बी काइंड एंड लविंग टूवर्ड्स देम दिस इज व्हाट वी लर्न So this and the poet of this poem is Unite the Braille. That is, ये name है poet का. Poet यानी कि poet is the one who writes the poem. जो poem लिखता है वो ये उसका name है. Now kids, we will do poem appreciation. So everyone, please be ready. We will do poem appreciation. Now our question number one is C. Circle the animals that are mentioned in the poem. So here seven animals are mentioned. Pictures of seven animals are given. And हमें उन animals पे circle करना है कि जो इस poem में जिसके बारे में poem में कहा गया हो. Okay. So let's start. First one is cat. Cat के बारे में कहा है? Is cat mentioned in the poem? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So we have yes, yes. So we will circle this. Yes, ma'am. Manas, please your mic off, beta. Manas, please. Yes, beta. Answer, give to. उसके बाद mic off कर दो अपने please. कि फिर दिखेगी नहीं मेरी स्क्रीन इसीलिए एंड पल्लवी बेटा दिस इज नॉट थर्ड स्टैंडर्ड दिस इज फोर्थ दिस इज सेकंड स्टैंडर्ड क्लास नाउ नेक्स्ट बर्ड नेक्स्ट पिक्चर इज ऑफ यस यस मैम यस मैम यस यस मैम Yes, we will put circle around bird. Then third picture is of dog. Is dog given? Is dog mentioned in the poem? No, ma'am. No, so we will not circle that. Then bee. Then honey bee. Yes, so we will put circle around bee. Okay. Then ant. Ant. No, ma'am. Then tiger. No. And the last one is fish. Yes, ma'am. Very good, everyone. So we will put circle around fish. Very good, everyone. Yes. Now question number. Yes, in bird you have to circle. Okay, everyone, now keep your mic off. Okay, for 2 minutes, keep your mic off. Question number. You can. Ma'am, circle on Ma'am? Okay, Yasha, Manas, and. Arav Pethani, please keep your mic off. Please keep your mic off, beta. Ma'am. तीनों से के माइक हाँ हाँ मुझे पता है आपको कुछ पूछना है. Wait a minute, बेटा. Okay, ma'am. आप yes, Arav, अब बोलो. मैं सर्कल करवा रही हूँ मुझे भी मेरी मतलब मुझे भी मेरे बुक में अपना सर्कल करने आप जो फोटो में सर्कल yes. कर रही हो ओके मैम सर्कल ओके मैम ओके नाउ क्वेश्चन नंबर टू मैम आ रहा हूँ दोषी राइट द नेम्स ऑफ द पेट एनिमल फ्रॉम द पोयम नाउ फ्रॉम द पोयम यस आ रहा हूँ हाँ हाँ बोलो व्हाट इसमें जो पेट दिया है इस पोयम में पेट दिया है तो फिर डॉग की पेट ही होगा
ऊपर सर्कल नहीं करना है। किस पे? स्टोन और टॉपिक, तो फिर डॉग से पेट ही होगा। बेटा एनिमल्स पे सर्कल करने हैं जिनके नेम्स इसमें लिखे हों, नेम्स आने चाहिए। जैसे फिश तो यहाँ पर है, बर्ड तो यहाँ पर है, ये कैट यहाँ पर दिया है। वैसे अगर ये डॉग का नेम होता तो डॉग का नेम हम लिखते, यस तो हम सर्कल करते। ओके, नाउ राइट द नेम्स ऑफ द पेट एनिमल्स फ्रॉम द पोयम। नाउ फ्रॉम द पोयम वी हैव टू राइट द नेम्स ऑफ द पेट एनिमल्स। पोयम में जो पेट एनिमल्स के बारे में मेंशन किया है उनके नेम्स हमें लिखने हैं। ओके, तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। चलो फ्रॉम फर्स्ट लाइन, एनिमल्स फरी, एनिमल्स फजी, कैट दैट आर फरी, सो यस कैट, वी कैन कीप कैट एज अवर पेट। सो इन द फर्स्ट ब्लैंक वी हैव टू राइट कैट। कैट कैट कैन बीज दैट आर बजी, सो बीज को हम ऐसा पैक नहीं रख सकते, दैट वी विल नॉट राइट। यस एंड एनिमल्स बर्ड, एंड बर्ड, यस वी कैन कीप बर्ड एट एज अवर पैक। वेरी गुड, सो हियर वी विल राइट बर्ड। फिश आफ्टर फिश, यस keep fish as our pet. Yes, so again we will write fish. And then duck, animals, monkeys, animals, animals, so camels, dog, yes. Dog is a book. Right, yes. Rhyming book. Oh, yeah. Okay. Now question number 3. Write the naming words from the poem. We have to write rhyming words. Rhyming words are the words that have same ending sound. First is fuzzy. First one, A is fuzzy. So rhyming word of fuzzy from the poem. Fuzzy. Fuzzy. No. Fuzzy is fuzzy. Fuzzy. Yes. Fuzzy. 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 Right. Fuzzy, fuzzy, then cuddly, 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 yes, that is cuddly. What for cuddly? Cuddly. मैं पूरा स्क्रीन नहीं देख रही थी, आंसर नहीं दिख रहा। ओके बेटा प्लीज कीप योर माइक ऑफ। बेटा एक बार अगर आप आंसर दे दो देन यू विल कीप योर माइक ऑफ। एक बार अगर आंसर दे दो देन टर्न ऑफ द माइक। ओके मैम। ओके नाउ सी स्लिम, क्रीम, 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 यस वेरी गुड एवरीबॉडी, क्रीम, यस क्रीम, स्लिम, क्रीम, यस एंड लास्ट डी कॉल, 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 वेरी गुड एवरीबॉडी, यस वेरी गुड, ऑल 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 ऑल, ओके। So that is about our first. Okay, everyone, now keep your mic off. Put off your mic. Okay. So as soon as you complete your classwork, give thumbs up in the chat box. When you complete your classwork, give
thumbs up in the chat box. Okay, Krisha. Is there anyone whose work is remaining? Koi aisa hai jiska work baki hai? No? No, ma'am. Okay. Okay, everyone. Now we will do enrichment portion. Enrichment. Okay, now see. What do you think is happening in the picture? So, yes, what do you think, beta? What are they doing from the picture? What are they doing, Yash? Fighting. They are fighting with each other. Yes, from the picture we can see that they are fighting, that the boy and the girl is fighting with each other. Yes, very good. Now see, do you fight with your friends or brothers and sisters? Do you do that? No. Yes. No. No, you don't fight. Okay, everyone. Sometimes I fight with my friends. Sometimes. Why? Sometimes you fight, okay, Misty, but why? Because I don't know. Yasha, stop blowing the balloon. Shall I call your mother today? No, ma'am. No, ma'am. Ma'am. Okay, yes, Misty, why? Why? मैं उसको नीचे ग्राउंड में गार्डन में खेलने के लिए बुलाती हूँ ना. हाँ. बेटा, try to speak in English. Okay, try to speak in English, बेटा. Then you call. And then, or ma'am, and they go to the round. Okay, so when you call them, when you call your friends to play with you, yes. so they go from there and they don't play with you. So for that they reason, you fight. Okay, so they don't come. Okay, yes, Arav. मैं अपने जो वर्ड जो अंडरलाइन करे हैं वो दिखने हैं वो मैं बताऊंगी यार दैट आई विल टेल. ओके नाउ सी इन द स्टोरी ऑफ द टू गॉड्स दे सॉल्व देयर प्रॉब्लम बिकॉज दे स्टॉप्ड फाइटिंग. सो फ्रॉम द स्टोरी वी लर्न दैट that the two gods, they solved their problem, right? Because they stopped fighting. They stopped fighting, then they thought, and by that way they solved their problem. Now, do you think they did the right thing? Yes, Priyanshi? No, ma'am. Priyanshi? Give answer. Your mic is off, Priyanki. आवाज नहीं आ रही है बेटा. Wait, Priyanki, your voice is not coming, बेटा. नहीं आ रही बेटा, आपकी आवाज नहीं आ रही है Priyanki. Okay, yes, Krisha. Yes, Krisha. Do you think they did the right thing? No, ma'am. No? Why? मतलब कि उन्होंने fighting stop कर दी और उन्होंने सोचा how to solve their problem. So is it right or wrong? Right. वो सही बात है यार. Yes, our answer is yes. Yes. So yes, they did the right
think that they stopped fighting and then they thought what to do now and then they solved their problem. Ma'am, I have a doubt. Okay, now. Yes. Ma'am, हमें यहाँ पर उसका आंसर लिखना है उसके बाजू में साइड में. No. We will just discuss the answer. We will not write. Okay, ma'am. Thanks, ma'am. Okay, now see, kid. So this is all about our today's class work. So today we completed poem, that is animals, then poem appreciation, and now we will discuss homework. So see, kid. Please, everyone, listen very carefully. In today's homework, you have to write these new words in your 1A notebook. अपनी 1A notebook में जो सारे words आपने underline किए हैं वो आपको लिखने हैं and your second homework is I can read. See, that is given on same page. I can read. Yeah. Please write HW here, everyone. See, read and draw pictures in the given space. कैसे करना है look? So three boxes are given. This way, three boxes are given, right? Now, आपको ये जो सारे sentence है उसे read करना है and then accordingly आपको यहाँ पर draw करना है. See, I see a jar. This is a jar. Jar has a lid. That is, this is lid. Okay. Then, what is in the jar? So, ye as it is, itna empty rahega. Now, next, that is this one. The jar has bugs. So, we have to draw jar. And in this jar, we have bugs. Bugs, what is there? Insects. One bug is black and red. So see kids, you will draw one bug which is black and red. और उसे color करना है ऐसे. उसका color आपको red and black करना है. And one bug is long and brown. तो अगर थोड़ा सा उससे ऐसे ऐसे long करोगे ठीक है. And इसे brown color करना है. Yes. सेम नहीं करना है ठीक है. यू कैन ऑल्सो डू सम डिफरेंट ड्रॉइंग इफ यू वॉन्ट. ये तो आपका होमवर्क है. एम जस्ट एक्सप्लेनिंग हाउ टू डू. देन थर्ड, आई सी वन मोर बग. अब इस जार में वन मोर बग है. दैट इज कि ये दो तो है ही, रेड एंड ब्लैक एंड ब्राउन. तो वापस से इन्हें ड्रॉ करना है. Then this one and see, this bug can sting, right? The bug is yellow and black and this bug can sting. Which bug is yellow and black and which can sting us? Honeybee. That is honeybee. Yes. So here you will draw honeybee. And also you have to color them. Bye, ma'am. So this is how you will do this. Bye, ma'am. अभी नहीं करना है. In homework you have to do. Who said bye? किसे जल्दी है जाने की? Okay, चलो now everyone, I will take your attendance. Be ready for your attendance kit. चलो. नेत्रा बोला. दस चिखलिया. मनाली चावड़ा. यश डेत्रोजा. आरव दोषी. जयंत मैम. काश्री कुलसरिया. जयवीसी जाडेजा. Present, ma'am. Then yes, Mr. Roja is present. Yes. Priyanki Mehta.
कृष्णा नदासिया प्रेजेंट मैम। आरो पेथानी प्रेजेंट मैम। नियाशा पेथापरा प्रेजेंट मैम। मानस सराड़वा प्रेजेंट मैम। बाय मैम। श्री हरि प्रेजेंट मैम। निकुंज शर्मा प्रेजेंट मैम। याना वड़कासिया प्रेजेंट मैम। प्रेजेंट मैम। याना वड़कासिया प्रेजेंट। यस याना। ध्रुवी बामजा आरव जालरिया नित्य जालावरिया ओके एवरीवन सो योर अटेंडेंस इज टेकन। प्रेजेंट मैम। नित्य जालावरिया यस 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 ओके सो किड्स दिस इज ऑल अबाउट टुडेज क्लास वर्क सो बाय किड्स हैव अ नाइस डे एंड वी विल मीट बाय मैम। बाय विलियन। बाय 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 मैम। बाय।